बेटा, खांसी से परेशान हो? दादी माँ के 3 आसान नुस्खे देख लो। पहला नुस्खा, 1 चम्मच शहद लो, उसमें थोड़ा अदरक का रस मिलाओ, इसे धीरे धीरे चाटो, गले को आराम मिल सकता है। दूसरा नुस्खा, 1 गिलास गुनगुना पानी लो, उसमें आधा चम्मच नमक डालो, दिन में 2 या 3 बार गरारे करो, गले की सूजन कम हो सकती है। तीसरा नुस्खा, 1 गिलास गर्म दूध लो, उसमें चुटकी भर हल्दी डालो, रात को पी लो, शरीर को आराम मिल सकता है। लेकिन अगर खांसी कई दिन तक रहे या बुखार आए तो सिर्फ घरेलू नुस्खों पर भरोसा मत करो, डॉक्टर को जरूर दिखाओ।